दोस्तों क्या होगा यदि पैसों के मामले में पवन साहू का मुकाबला इस अनाथ ड्रीम नाम के करोड़पति से करा दिया जाए, तब किसके पास सबसे ज्यादा पैसा होगा? चलो देखते हैं। सबसे पहले अनाथ ड्रीम, जिसके पास इतना ज्यादा पैसा है कि ये पैसों को लेकर पागलों की तरह हरकतें करता है और कभी पैसों को कचरा पेटी में फेंकता है तो कभी पैसों को हवा में कागज की तरह उड़ा देता है। और ये आदमी हर रोज करोड़ों रुपये लोगों में ऐसे ही बांट देता है। वहीं पर पवन साहू, जिनके पास भी पैसों की कोई कमी नहीं है, ये भी यूट्यूब से लाखों करोड़ों रुपये कमा लेते हैं और ये डेली गरीबों में खाना भी बांटते हैं। तो यार पवन साहू के लिए 1 लाइक तो बनता है।